हेलो हेलो, ये कांसर अभी तक नहीं मिला सुबह का। सुबह को wonderfully auspicious day, the disappearance day of
Sri Srimad Bhakti Prajnan Keshav Goswami Maharaj, by offering our most humble heartfelt obeisances unto the lotus feet of our beloved Diksha Gurudev, Sri Guru Parabhadma Nityalila, Pravishta, Om Vishnupad, Astro, Tarasata Sri Srimad Bhakti Vedanta Swami Maharaj Shri Prabhupada, and the same heartfelt obeisances unto the lotus feet of our beloved Sannyas and Shiksha Gurus, Sri Guru Parabhadma Nityalila, Pravishta, Om Vishnupad, Astro, Tarasata Sri Srimad Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj, and to all the Sannyasigan, wonderful assembled Vaishnavas, Vaishnavis, mothers, brothers, all honored guests. This is a wonderful assembly and a wonderful day. And it's particularly poignant. So many deep emotions are brought up. We've heard about that this morning, the meeting of the emotions of separation, of meeting together. Every year at this time, this is such an important day for Srila Gurudev. And when we sat here and heard him speak and glorify his own guru, we learned so much we could imbibe about what is the meaning of true Guru Nishtha. Because the backbone of bhakti is indeed Guru Nishtha, one's absolute faith and devotion in pleasing and satisfying one's own Gurudev, developing deep, unswerving attachment to fulfilling the innermost desire of one's Guru. And I remember the very first time that I came into the assembly of the Parikram that was managed and run by Srila Gurudev back in 1997. And I remember this day, and the first speaker that day was Srila Tribhukram, Bhaktivedanta Tribhukram Goswami Maharaj. Now, I was coming from a long time of having had no association with devotees practically at all, almost 20 years. It had been 20 years since I had been in India, but it had the great fortune to meet Srila Gurudev in the summer of that year, and based on his encouragement, had come to that parikram. But the entire experience was so eye-opening and so different than anything I had experienced. And on that day, I knew we were celebrating the disappearance day of Srila Gurudev's own guru, who was that same personality who was the sannyas guru of my guru. But beyond that, I didn't know very much. But I remember the first speaker was Srila Tribhukram Maharaj, who I did not know. I did not know who he was or any of his qualities. And he sat there and he could not speak. For minutes on end, he was weeping in the deepest heartfelt way. And frankly, we had never been exposed to this kind of emotion. Never seen this before. This kind of deep expression of love and heartfelt separation. And it was absolutely astonishing, breathtaking, and bewildering. And then he began to speak in a very loving, wonderful way, but not very long because his emotions were overcoming him so much. And then, year after year, coming to Parikram, hearing Srila Gurudev, hearing advanced devotees speak about their own gurus on this day, something small began to come into my heart, and I'm sure all of your own hearts, about how important a day this actually is. Because the beauty of separation, if it can be called that, it's very difficult to imagine something so painful could have such a wonderful quality, is that in that very intense desire, where is my guru? When will I be with him again? When will I again see him with my own eyes? When will I be able to search him, to hear him, to speak with him? This kind of yearning desire wells up within the heart so much, and it invokes every memory, every time that we were with our guru, all the wonderful words that he spoke, all the instruction, all the inspiration,
Everything is coming all at once like a flood. And this is the beauty. And then with that flood of remembrance comes some small determination that somehow or other, everything that he gave me, I will try to keep deep in my heart, and then I will try to share with others. So these days are very important for uplifting and reaffirming our own commitment in bhakti. Now, I want to do something a little different than I usually do, or any of us, because I remember on this day and other days, when a few times that I was asked to speak in front of Srila Gurudev, I always thought that if I could say something about his guru, or in line with what his guru was saying, then he would be very pleased. Because I had heard in the past when devotees would speak something about Srila Gurudev, I mean Srila Bhaktivinoda Kesava Maharaj, Srila Gurudev was always very pleased and happy. And yet I remember those times when I did, as soon as I mentioned the name Bhaktivinoda Kesava Swami Maharaj, Gurudev's face would immediately turn and his eyes would riven on me. And he'd be looking at me like, you better not deviate. You better say this correctly. And one time I didn't. I spoke something a little off in describing Srila Bhaktivinoda Kesava Maharaj and his relationship with my guru. And Gurudev was very severe, in a kind way, in correcting. But he wanted to make sure that anything that was said about his guru was exactly correct and exactly true. And he would not tolerate any kind of deviation or difference. And so one time he gave me very meaningful instruction. Another time I remember him, when I was saying something about Bhaktivinoda Kesava Maharaj, he turned to Brajanath and he began to speak to him. And I saw this intense conversation going on between them, and later Brajanath said, oh, he was asking what you were saying, was it in line? And he said, yes, Gurudev, what he's saying is in line. And so then Gurudev relaxed. So if you're going to speak anything about Sri Guru, you have to speak it as it is. So I want to do something just a little different, and I want to read, it's a very brief thing, it's a lecture given by my Gurudev, Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, on the commemoration of the disappearance of Srila Bhaktivinoda Kesava Maharaj. And the reason I want to read this is that many of you have heard something of their connection. Srila Gurudev, especially in the early years, spoke to this point a great deal about the deeply affectionate and spiritual bond that these two great personalities had. But I don't think most of you know very much about this. And so this is Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada speaking and remembering about his own sannyas and the relationship and the role that Srila Bhaktivinoda Kesava Maharaj played in his own spiritual life and his own success in preaching. And in this lecture, Srila Prabhupada has just heard of the news of his beloved friend and mentor having left the world. And he's in a highly spiritual, emotional state. And so just listen to this. It's not a very long lecture, and then that's all I'll say. But listen to these words. Srila Prabhupada begins. One has to accept the renounced order from another person who is in the renounced order. So I never thought that I shall accept this renounced order of life. In my family life, when I was in the midst of my wife and children, sometimes I was dreaming my spiritual master, that he's calling me, and I followed him. When my dream was over, I was thinking. I was a little horrified. Oh, Guru Maharaj wants me to become sannyas. How can I accept sannyas? At that time, I was feeling not very much satisfaction, that I had to give up my family and have to become a mendicant. At that time, it was a horrible feeling. Sometimes I was thinking, no, no, I cannot take sannyas. But again, I saw the same dream. So in this way, I was fortunate.
My Guru Maharaj. And now Srila Prabhupada is crying and he's choking, his voice is choking. My Guru Maharaj pulled me out from this material life. I have not lost anything. He was so kind upon me. I have gained. I left 3 children. I have now got 300 children. So I am not the loser. This is material conception. We think that we shall be the loser by accepting Krishna. Nobody is the loser. I say from my practical experience. I was thinking that how can I accept sannyas? I cannot accept so much trouble. But I retired from my family life. I was sitting alone in Vrindavan writing books. So this, my god brother, he assisted me. He's talking about Bhakti Vedanta Goswami Maharaj. My god brother insisted me, Bhakti Vedanta Prabhu. This title was given during my family life. It was offered to me by the Vaishnava Society. So he insisted me. Not he insisted me, practically my spiritual master insisted me through him that you accept. Now this is a very amazing statement. There's no higher praise that Srila Prabhupada could give to his beloved godbrother than this. That my spiritual master spoke directly through him. Spiritual master means transparent via media. Direct link with Guru Parampara. Srila Prabhupada, we know, was on Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, was on the highest level of Mahabharata. And he's giving this honor to his own spiritual preceptor, Srila Bhaktivedanta Kesha Maharaj, acknowledging and affirming that he is a direct and pure representative of Srila Bhaktivedanta Saraswati Thakur Prabhupada. So, he insisted me. Practically, my spiritual master insisted through him. You accept! Because without accepting the renounced order of life, nobody can become a preacher. Gurudev has always said that. That unless Srila Prabhupada had accepted this sannyas order, he could not have gone to America and done what he did. And here, he's saying the same thing. So, he wanted me to become a preacher. So he forced me through this god brother. You accept. So I unwillingly accepted. And then I remembered that he wanted me to go to the Western country. So now I am feeling very much obliged to this, my god brother, that he carried out the wish of my spiritual master and then forced me to accept this sannyas order. So this god brother, His Holiness, Kesha Maharaj, is no more. He has entered Krishna's abode. So I wish to pass a resolution of bereavement and send them. And so I have composed one verse, also in this connection in Sanskrit. So you all present, you sign this, I shall send it tomorrow. The verse I have composed, Vairagya Vidya Nija Bhakti Yogam. This Krishna consciousness is Vairagya Vidya. Vairagya Vidya means to become distasteful to the material world. This is called Vairagya Vidya. And that is possible simply by this Bhakti Yoga. Vairagya Vidya Nicha Bhakti Yogam Apayayamam. So this, just like medicine. The child is afraid of taking medicine. That also I have experienced in my childhood when my mother used to force medicine within my mouth with a spoon. I was so obstinate. So anyway, similarly, I did not want to accept this sannyas order. But this god brother, he forced me. You must. Apayayan mam. He forcefully made me drink this medicine. Anabhikshumandam. Why was I unwilling? Anabhikshu means unwilling. Andam means one who is blind, who cannot see his future. The spiritual life is the brightest future. But the materialist cannot see it. You see? But the Vaishnavas, the spiritual master, they forcefully, you drink this medicine. You see, apayayam mam anabhikshumandam,
Sri Keshava Bhakti Pradyana Nama. So this, my god brother, his name, Keshava, Bhakti Pradyana Keshava, Pritam Muni. So he did this favor unto me because he was an ocean of mercy. So we offer our obeisances to Vaishnava, Kripam Bodhi, Vansha Kaputurukyascha, Kripa Sindhubi Evacha. The Vaishnavas, the representatives of the Lord, they are so kind. They bring the ocean of mercy for distributing to the suffering of humanity. Kripam Bodhi Yas Kamaham Kapaityaya. So I am offering my respectful obeisances to this, His Holiness, because he forcibly made me adopt this sannyas order. So he is no more in this world. He has entered Krishna's abode. So I am offering my respectful obeisances along with my disciples. On the first day of sannyas, I never thought, but I remembered I'm not to speak in English. So I remember on that sannyas day, when there was reception, first of all, I spoke in English. So it is all arrangement of Krishna, higher authority. We are writing like this. Resolved that we, the undersigned members and devotees of the International Society for Krishna Consciousness Incorporated, in a condolence meeting under the presidency of His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami, today, the 21st October 1968, at our Seattle branch, express our profound bereavement on hearing the passing of His Divine Grace, Om Vishnupad Shri Srimad Bhakti Pradyan Keshav Goswami Maharaj, the Sannyas Guru, precept of our spiritual master. And then he goes on and repeats the verse. But this is a heartfelt bereavement, recognition, acknowledgement, and glorification in the highest way of the exalted and loving position of Srila Bhakti Vidyana Keshav Maharaj in relationship to our beloved Gurudev, and that Srila Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj, being the representative, dearmost disciple of Srila Bhakti Vidyana Keshav Maharaj and beloved Shiksha disciple of Srila Bhaktivedanta Swami Prabhupada, has instilled in our hearts something, some small realization of the divine and beloved connection between them. And I would just like to close by acknowledging my great debt to Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj for bringing some small measure of appreciation of the position of his guru, now my Param Gurudev, and also my own Diksha Guru, Srila Bhakti Vedanta Swami Prabhupada. Gaur Premanande, Hare Krishna. Now, I request our Param Puja Bhakti Bhakti Vedanta Sridhar Maharaj, aap Hindi mein boliye, aaj Param Guru Maharaj ki Vedanta thi, sabhi Hindi wale aaj se karke baithe, bahut se. So, Om Ajnanitim Viram Bhastra Jnananjana Salakaya Chaksur Militam Jena Tasmai Sri Gurave Nam Gurave Gaura Chandraya राधिताय सदाले कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद्भक्ताय नमो नम नामयं विष्णुपादाय आचार्य सिंहरूपिणि श्री श्रीमद् भक्ति प्रज्ञाय केशव इति नामिने श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद बोलो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम
पद्मं नितलीला प्रविष्णुं विष्णुपाद अष्टोदशदर्शी श्री श्रीमद्भक्ति श्रीरोग सिद्धांत गोस्वामी महाराज को चरण कमल में आनंद कोटि साष्टांग नमन प्रणाम करता। तत्पश्चात मेरे सिद्धा गुरुपाद पद्मा नितलीला प्रविष्णुं विष्णुपाद अष्टोदशदर्शी श्री श्रीमद्भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज को चरण सरोज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता। उपस्थित त्रिदंडीपादगण वैष्णव वैष्णव सभी को मैं यथायोग्य प्रणाम करता हूँ। आज हमारे गौड़ीय वेदांत समिति के प्रतिष्ठाता नियामक नितलीला प्रविष्णु विष्णुपाद अष्टोदशदर्शी श्री श्रीमद्भक्ति वेदांत भक्ति प्रज्ञा श्रील केशव गोस्वामी महाराज का तिरुभाग महोत्सव है। अभी अभी तक विभिन्न वैष्णवों के मुखारविंद से विभिन्न दृष्टिकोण से उनकी महिमा को हम श्रवण कर रहे थे। कभी ये जो प्रभुपाद के जो गण हैं, कभी ये लोग कोई साधारण व्यक्ति ये लोग है, क्योंकि जब श्री राधा रानी अपना निकुंज महल से कहते ये प्रभुपाद कौन है उनका गुरुदेव, कहते श्री राधा रानी की ये नयन मणि मंजरी है, उनको नयन मतलब आंख है, मणि मतलब आंखों में जो पुतला है, कहते वह जो पुतला मतलब राधा रानी जो कृपा दृष्टि जो हम कहते हैं करुणा कुरुमयी करुणा भरी दे सन का सनातन वर्णित चले। इसलिए राधा रानी की जो कृपा दृष्टि ही यहाँ पर एक साक्षात रूप धारण किया श्रीला भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोसाई प्रभुपाद। अभी राधा रानी स्वयं अपना नयन मणि मंजरी श्री प्रभुपाद को आदेश देती हैं, बोले नयन मणि मंजरी अभी देखो जो महाप्रभु का जो वाणी, महाप्रभु जो जगत में आए थे पृथ्वी ते आचंजत नगराधिग्राम सर्वत्र प्रचार है विवरणा, संपूर्ण पृथ्वी ऐसे एक दिन आएगा जो कि संपूर्ण पृथ्वी श्रीमन महाप्रभु का गुणगान करते हुए महाप्रभु का गांव गांव में कोने कोने में मेरे नाम पहुंचे, सबके सब सुखी हो करके प्लिताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल, सबके सब एक दिन कृष्ण कीर्तन का कीर्तन में संपूर्ण पृथ्वी गूंज उठे और सबके सब कृष्ण कीर्तन रस में संपूर्ण सरावर हो जाए, एक दिन ऐसे दिन आए। इसलिए श्री राधा रानी के आदेश को द्वारा प्राप्त होकर के राधा रानी कहती है नयन मणि मंजरी तुम अकेले मत जाओ, तुम अपना संपूर्ण परिकरों को लेकर के जाओ। जैसे श्रीमान चैतन्य महाप्रभु श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु जीवे दया करी सपार सदस्य सहावते, वो अकेले महाप्रभु जैसे नहीं आते, संपूर्ण अपना निकुंज को गोलोक वृंदावन या निकुंज को सबके सब इसी जगत में जैसे महाप्रभु सबके सब उतार दिया, तो उसी तरह श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद की वो अकेले नहीं आए, वो संपूर्ण अपना परिकरों को लेकर के वो अपना निकुंज महल से इसी जगत में उतार दे। इसलिए जब श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद को गुरुवर्ग ने बहुत बहुत कुछ आदेश दिया था, श्रील भक्ति विनोद ठाकुर तो स्वयं जगन्नाथ जी का जो विमला देवी के पास में प्रार्थना किया ऐसे एक संतान प्रदान करो जैसे संपूर्ण विश्व में भगवत नाम प्रचार और प्रसार हो, इसलिए वो विमाल प्रसाद रूप में आए। इसलिए प्रभुपाद भी संपूर्ण अपना गण को लेकर के आते, इसलिए प्रभुपाद गुरु वर्गो ने श्रील प्रभुपाद को जो जो आदेश दिया था बाद में प्रभुपाद बड़े दुखी हो गए, हरिनाम कर रहे हैं, सोच रहे हैं
ये गुरु गर्भ का आदेश को हम पालन कैसे करें। श्रील भक्ति विनोद ठाकुर, श्री जगन्नाथ दास बाबाजी महाराज, श्री गौर किशोर दास बाबाजी महाराज, इनके आदेश को हम पालन कैसे करें। इतने में श्री प्रभुपाद अपना स्वप्न समाज में दर्शन करते हैं। उन्होंने स्वप्न समाज में देखा महाप्रभु अपना परिवारों के साथ में महाप्रभु प्रकट होते, और देखा स्वयं भक्ति विनोद ठाकुर, गौर किशोर दास बाबाजी महाराज, जगन्नाथ दास बाबाजी महाराज वो स्वयं प्रकट हुए थे। महाप्रभु ने कहा प्रभुपाद तुम चिंता मत करो, तुम सोच रहे हो मैं अकेला कैसे इतने बड़े काम को दायित्व को हम कैसे वहन करें, चिंता मत करो, केवल तुम प्रारंभ करो और हम सबके सब आपको पीछे पीछे हम सबके सब भेज रहे हैं। चलो प्रभुपाद कहते हैं जब मैंने ये स्वप्न समाधि को दर्शन किया, पहले तो मैं संपूर्ण जिसे मरे हुए व्यक्ति हो गया था, इनके आदेश पालन करूं कैसे, जगत में प्रचार प्रसार कैसे करूं, लेकिन जब मैंने स्वप्न समाधि में दर्शन किया और गुरु वर्गों का आदेश को हमने देखा, प्रभु प्रभुपाद कहते हैं मेरे अंदर में तो 100 गुण जोश आ गया, अभी मैं अकेला नहीं, मेरे साथ में संपूर्ण महाप्रभु और संपूर्ण परिकर थे। इसलिए उसी परिकरों में कहते श्रील भक्ति प्रज्ञा श्रील केशव गोस्वामी महाराज उसमें अन्यतम है। विशेष महाप्रभु का अगर परिकर, क्योंकि इनके जितने शिष्य है प्रभुपाद स्वयं कहते हैं ये सबके सब मेरे द्वारा प्रेरित, सबके सब मेरा निजज है। सतमुच से प्रभुपाद का शिष्य साधारण कोई नहीं थे, साधारण व्यक्ति कोई नहीं थे। इसमें कोई विमला मंजरी, कोई विनोद मंजरी, सबके सब अलग अलग मंजरी मंजरी सबके सब है, ये कोई साधारण नहीं। इसलिए श्रील भक्ति प्रज्ञा केशव गोस्वामी महाराज जब श्रील जब श्री प्रभुपाद का श्री चरण में आते हैं, प्रभुपाद प्रश्न कर रहे हैं, बोले विनोद तुम अभी तक तो कहा था, तब श्री भक्ति प्रज्ञा केशव गोस्वामी महाराज बोल रहे हैं गुरुदेव आप अभी तक मेरे को याद नहीं किया, आप मुझे याद किया, अभी आपकी चरण की सेवा में मैं प्रस्तुत हो गया। देखो गुरु और जो शिष्य है बोले क्या उनकी बोली, बोले प्रभुपाद जब किसी को अपना सेवा के लिए वो स्मरण करते वो उसी समय उनकी सेवा के लिए सबके सब अपने आप प्रस्तुत हो गए। इसलिए जो महाप्रभु का जो भविष्यवाणी था पृथ्वी ते आश्रय नगर आदि ग्राम सर्वत्र प्रचार है मरना, यद्यपि श्रीमन महाप्रभु अपना परिकरों को द्वारा उन्होंने प्रचार उन्होंने प्रसार किया है, लेकिन अगर यह भविष्यवाणी को अगर पूर्ण रूप में अगर हम विवेचना करते हैं, कभी पूर्ण रूप में ये वाणी को संपूर्ण रूप में श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद ने ही ये पूर्णतम रूप में उसको उन्होंने अभिव्यक्त किया है, और उसमें श्रील भक्ति वेदांत स्वामी महाराज आकर के श्रील प्रभुपाद को तरफ प्रेरित होकर प्रचार किया, और उसी कड़ी में हमारे श्रील नित्यलीला प्रवेश श्रील भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज फिर पूर्णतम रूप में संपूर्ण उन्होंने विश्व में महाप्रभु का वाणी को प्रसार ऐसे किया जहाँ के सबके सब आप जैसे भक्त लोग आकृष्ट होकर के इसी भक्ति जगत में आए हैं। इसलिए उसी में श्री भक्ति प्रज्ञा केशव गोस्वामी महाराज एक मूल स्तंभ जिन्होंने रहे, जो कि संपूर्ण रूप में श्री प्रभुपाद का प्रचार और प्रसार में जिन्होंने पूर्णतम रूप में उन्होंने मदद किया है। इसलिए कहते हर आचार्यों का कहते एक वैशिष्ट है, कहते उसी तरह हमारा श्री भक्ति प्रज्ञा श्री केशव गोस्वामी महाराज का भी उसमें कुछ विशेष इनका वैशिष्ट भी रहा। कहते इनका नाम क्या है, बोले इनका नाम है भक्ति प्रज्ञा, इसलिए इनका नाम ही भक्ति प्रज्ञा है। प्रज्ञा मतलब होता है प्र मतलब पूर्ण रूप में का प्रकृष्ट, और ज्ञान मतलब ज्ञान, मतलब पूर्ण जब ज्ञान हो पूर्ण ज्ञान क्या है, तब
तब कहते ज्ञानों में परम गुह्यम जत विज्ञान समन्वितम सह रहस्य तदगच गृहाणम गदितमयम। जिसको चतुर्थ श्लोक में जहां पर जो पूर्ण जो ज्ञान है वो प्रेम भक्ति है, और जो प्रेम भक्ति का जो पूर्ण ज्ञान श्रीमती राधा रानी में ही ये ज्ञान पूर्ण रूप में पर्यावसित होता है, इसलिए इनका नाम ही प्रज्ञान है। इसलिए उनको जितने सारे उनका चीज में वस्तु में सबके सब विशेष ज्ञान दिखाया है, जैसे उन्होंने गौड़ीय वेदांत उन्होंने की समिति को उन्होंने स्थापित किया, इसलिए उन्होंने समिति का नाम भी उन्होंने रखा गौड़ीय वेदांत समिति, नाम भी उन्होंने समिति का वेदांत शब्द रखा है। इसलिए साधारण लोग जो वेदांत को साधारण लोग इसको वैसे शंकराचार्य का भाष्य होने का नाते कभी तो मायावादियों का ग्रंथ है, लेकिन हमारे भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज के बोले नहीं ये मायावादियों का ग्रंथ नहीं ये वेदांत है। वेदांत मतलब है वेद का जो अंत वेद का जो सार है, कहते वेद का सार क्या है बोले निगम कल्प तरु गलितम फलम। इसलिए कहते वेद रूपी कल्प वृक्ष का फल क्या है बोले श्रीमद् भागवत है। इसलिए कहते हैं सर्व वेद इतिहासना सार सार समुद्रितम, सारे वेद का जो इतिहास का जो सार सार कहते श्रीमद् भागवत ग्रंथ है, इसलिए वेद का सार श्री भागवत, कहते भागवत का सार क्या है तो गुरु जी कहते थे भागवत का जो सार है जिसमें सिर्फ पांच गीत इसमें जिसमें वेणु गीत है जिसमें जुगल गीत है जिसमें प्रणय गीत है जिसमें भ्रमर गीत है जिसमें गोपी गीत है, और उसका अंदर में भी जो रास जो पंच अध्याय ये भागवत का ये प्राण है। मतलब भागवत का सार किया मतलब वेद का सार किया बोले श्रीमद् भागवत, और भागवत का जो सार है वो गोपियों की प्रेम है। इसलिए उन्होंने इसलिए उनको सारे सन्यासी का नाम भी भक्ति वेदांत तीरथ है, भक्ति वेदांत माधव है, भक्ति वेदांत वैधानस है, भक्ति वेदांत पद्मनाभ, भक्ति वेदांत दामोदर, भक्ति वेदांत मधुसूदन, सब उन्होंने सब वेदांत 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 शब्द दिया है। इसलिए साधारण लोग ये वेदांत शब्द सुनते ही नाक सिकुड़ाते हैं, कभी क्या जो वेदांत वेदांत नाम दे दिया। इसलिए वास्तव रूप में अगर कोई वेदांत का अर्थ को जो समझता है वो ये समझे कि वेदांत शब्द लेते ही कहते ये सबके सब जो सन्यास जो बेस है वो क्या है बल्कि ये गोपी भाव उपासना की ये बेस है। इसलिए भक्ति वेदांत का मतलब है जो गोपी भाव को द्वारा जो भगवान को जो उपासना करते हैं, इसलिए वेदांत शब्द लेते ही ये गोपी भाव का भावना ही संपूर्ण रूप में महाप्रभु जो अनर्पित चरित्रात करुणयावतीर्ण कलौ समर्पयित उन्नत उज्ज्वल रसान सो भक्ति श्रियम, महाप्रभु जो उन्नत उज्ज्वल रस को देने के लिए आए थे ये वेदांत शब्द लेते ही उसमें गोपियों की भावना ही संपूर्ण रूप में प्रस्फुटित होता है। इसलिए उन्होंने ठाकुर जी का भी देव हो ठाकुर जी का विग्रह को उन्होंने हर मठ में कृष्ण कृष्ण काले हैं केवल, लेकिन केवल गौड़ीय वेदांत समिति में देखोगे केवल कृष्ण यहाँ पर केवल गोरे गोरे कृष्ण हैं। इसलिए उन्होंने ये तीन ठाकुर को स्थापन करके उन्होंने जो हम लोग हम क्या कहते हैं अपना गुरु वर्ग को रूपा अनुगवर्ज्य नित्य लीला प्रविष्ट ओम विष्णु पादन स्तोत्र सदश्री श्री श्रीमद भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज, हम अपना हर गुरु वर्गों का जब जय ध्वनि देते हैं कहते तो रूपा अनुगवर्ज्य हम ये शब्द से हम अपना गुरु वर्गों को जय देते हैं। इसलिए उन्होंने जो विग्रह को स्थापन किया इसको अंदर में ये रूपानुगत को हम लोग महाप्रभु को धारा में वो उन्नत उज्ज्वल रस को ही उपासक है क्योंकि ये विग्रह को द्वारा उन्होंने यह चीज को उन्होंने स्थापन किया है। इसलिए उन्होंने जो तीन विग्रह उन्होंने दिखाया बोले तीन नहीं वो एक केवल उन्नत उज्ज्वल रस की ही ये केवल ये प्रतिपूर्ति ये तीन है। जैसे राधा रानी ये उन्नत महाभाव स्वरूपा श्री राधा ठाकुरानी राधा रानी महाभाव स्वरूपा श्री राधा रानी है जो कि तप्त कांचन गौरांगी
इसलिए कहते उन्नत उज्ज्वल रस की जो प्रतिपूर्ति है वो आनंद चिन्मय रस प्रतिभाविता भी स्थाविर एव निज रूपकला तया भी वो उन्नत उज्ज्वल रस की मूर्तिमान स्वरूपिणी कौन है बोले श्रीमती राधा रानी। उसी राधा रानी को द्वारा विभावित होकर के श्रीमन महाप्रभु कौन सा रूप है वही रूप है। इसलिए कृष्ण स्वयं वो राधा रानी भाव को द्वारा आकृष्ट होकर के कलयुग में राधा भाव दूति सुबलित नौमी कृष्ण स्वरूप रूप में स्वयं कृष्ण राधा रानी के भाव और अंग कापियों को लेकर के वह चीज को समझने के लिए राधा रानी भाव को समझने के लिए वो स्वयं महाप्रभु का रूप में आए। बोले कृष्ण का रूप क्या है बोले कृष्ण भी वही रूप है जिस रूप को राधा चिंता निवेशना जस कांति विलोचिता श्री कृष्ण चरण बंदे राधा आलिंगित विग्रह। इसलिए उन्होंने जो कृष्ण है वही राधा रानी का भाव में जो जिस इमिल कला को पास हम बैठे यहीं पर जब श्याम सुंदर राधा रानी की चिंता करते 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 संपूर्ण जब डूब गए तब उन्होंने अपना काला स्वरूप को छोड़ करके सचिनंदन गौर हरि स्वरूप को उन्होंने सिद्धारण करते हैं। ब्रजी सचिनंदन गौर हरि की। इसलिए उन्होंने ये महाप्रभु का स्वरूप को ये स्वयं धारण करते हैं। इसलिए जो तीन जो रंग हम राधा कृष्ण महाप्रभु जो तीन रंग है तीन रंग नहीं केवल एक उन्नत उज्ज्वल रस की ही ये सब के सब प्रतिभाविता मूर्ति ये तीनों हैं। इसलिए उन्होंने कुछ कुछ गौड़ीय मठ वाले बोले कभी ये हर गौड़ीय मठ में तो कृष्ण काले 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 ये पता नहीं ये भक्ति प्रज्ञा केशव गोस्वामी सब उल्टा किया है या भक्ति वेदांत नाम रख दिया सन्यासियों को और वेदांत समिति भी नाम रख दिया अपना नाम भी भक्ति प्रज्ञान भी रख लिया और उन्होंने ठाकुर को भी उल्टा उन्होंने स्थापना कर दिया। हाँ लगता है कि जो सफेद ठाकुर है ना काले पत्थर का ठाकुर थोड़ा कर्शली होता है थोड़ा कीमत ज्यादा है और जो गोरे जो ठाकुर जो रंग का उतना कम पैसा मिलता है। कहते हाँ लगता होगा उतना कम पैसा मिलता है ना इसलिए उन्होंने ये कम पैसा में ये ठाकुर जी का स्थापन किया। इसलिए उन्होंने ये भ्रम को दूर करने के लिए उन्होंने एक विनोद बिहारी तत्वाष्टको उन्होंने लिखा है। जिन लोगों ने ये तत्वाष्टकों को पढ़े हैं उनको पता है पता नहीं वो एक श्लोक में समझो संपूर्ण ये चैतन्य चरितामृत नहीं संपूर्ण भागवत वेद वेदांत उपनिषद सारे शास्त्र का जो निचोड़ है उन्होंने ये विनोद बिहारी तत्वाष्टक में उन्होंने भर दिया। और ये जो श्लोक ऊपर में हमारे गुरु जी ने चलो महाराज जी इसको ऊपर में एक एक श्लोक को हमारे महाराज जी ने उसको व्याख्या किया है। आप लोग पढ़ो एक एक श्लोकों को क्या दिव्य भाव राधा रानी की महाप्रभु का जो दिव्य भावना वो उन्नत उज्ज्वल रस की जो भावना को वो उन्होंने जो व्याख्या हमारे गुरु जी ने किया आप स्वयं ये ग्रंथों को पढ़िए उनको जो जीवनी जो उन्होंने लिखा है अद्भुत रस स्पंदन में उन्होंने भक्ति प्रज्ञा केशव गोस्वामी महाराज पता नहीं क्या उनको दिमाग में तत्व उनका नाम जैसे प्रज्ञान है उसी तरह संपूर्ण ज्ञान को उन्होंने वो श्लोक को अंदर में अभिव्यक्त किया है। आप लोग उस श्लोक को पढ़िए एक एक व्याख्या को गुरु जी को भावना पढ़िए। इसलिए जैसे श्री चैतन्य मन अभिष्टम स्थापितम जैन मुदले स्वयं रूप तथा मज्ज तथा दीश पदार्थिकम जैसे श्रीमन महाप्रभु का भाव को श्री रूप को स्वामी अभिव्यक्ति करते हैं उसी तरह कहते श्री प्रभुपाद मनोभीष्ट स्थापित जनम उदले स्वयं भक्ति प्रज्ञानम कदाम तथा दिशो पदार्थिकम असल भक्ति प्रज्ञान का जो भावना को कहते श्री भक्ति प्रज्ञानम मनोभीष्ट स्थापित जनम उदले स्वयं नारायणम कदाम तथा दिशो पदार्थिकम। इसलिए भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज जी का जो भावना को हमारे श्रीलोक महाराज जी ये ग्रंथ माध्यम में संपूर्ण रूप में उन्होंने अभिव्यक्ति करते हैं। इसलिए उनकी हर चीज को उन्होंने जो देवानंद जो गौड़ीय मठ उन्होंने स्थापन किया है हर चीज में उन्होंने ऐसे ऐसे दिव्य भावना को अभिव्यक्ति किया है। इसलिए देवानंद गौड़ीय मठ का स्थापन क्यों किया नाम रखा देवानंद गौड़ीय मठ कारण किया देवानंद पहले ये
था तगड़ा पंडित है लेकिन इसका अंदर में भक्ति की भावना नहीं था। इसलिए उन्होंने जब वराह पीड़ा नटवर बहु जब ये श्लोक को पढ़ रहे थे श्री श्रीवास पंडित कथा सुनते वो तो बेहोश हो गए। अष्टसाधु के प्रेम की भाव प्रकट हुआ, उन्होंने उनको क्लास से निकाल दिया। लेकिन महाप्रभु सर्वांतर्यामी उन्होंने देवानंद का पंडित का भागवत को फाड़ दिया। बोले जिस ग्रंथ में भक्ति नहीं वो ग्रंथ ग्रंथ नहीं है। इसलिए उन्होंने बाद में महाप्रभु कृपा से भक्त बनते हैं। इसलिए गौरी मठ का नाम देवानंद गौरी मठ रखा। वो जो तोरण वहां पर उन्होंने बनाए वो तोरण का नाम क्या रखा? नरहरि तोरण उन्होंने नाम रखा। बोले नरहरि तोरण क्यों नाम रखा? बोले प्रभुपाद का जो अत्यंत अत्यंत प्रिय सेवक श्री नरहरि ठाकुर। इसलिए यहाँ पर भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज शिक्षा देते हैं भक्ति जगत में प्रवेश करने का द्वार है वो गुरु सेवा है। हमारे महाराज जी स्वयं कहते थे बोले संपूर्ण पृथ्वी मेरे जो पूजा कर रहे हैं कारण किया? बोले कारण है मेरे अंदर में गुरु निष्ठा विशेष पूर्वक था। गुरु जी के हमने प्राण दे करके हमने श्री गुरुपाद वंदन की हमने सेवा की है तभी विश्व ब्रह्मांड मेरे पूजा कर रहे हैं। इसलिए उन्होंने गेट का नाम नरहरि तोरण रख करके भक्ति जगत में प्रथमंतु गुरु पूज्यम ततश्चैव ममार्जनम। गुरु ही भक्ति जगत का ये रीढ़ है। इसलिए उन्होंने रखा नरहरि तोरण, उसको ऊपर उन्होंने लिखा परम विजय ते श्री कृष्ण संकीर्तनम। मतलब गुरुपाद पद्म करते ही क्या, मतलब गुरुपाद पद्म शिष्य को हरिनाम प्रदान करते हैं। हरिनाम ही जीवन का साधन होता है। प्रवेश करते ही सिद्धार्थ में उन्होंने बृहद मृदंग छपा खाना जहां पर उन्होंने ग्रंथ छपाते हैं उनका नाम रखा बृहद मृदंग है। इसलिए ये मृदंग का आवाज तो थोड़ी दूर जाता है लेकिन ग्रंथ का जिस कोने में ये ग्रंथ पहुंच गया वहां पर महाप्रभु का वाणी को वहां तक पहुंचा देते हैं। इसलिए उसका नाम बृहद मृदंग नाम रखा। आगे ठाकुर जी जहां पर उन्होंने स्थापन किया वहां पर तो राधा कृष्ण महाप्रभु वहां पर तीन रंग उन्होंने लिया है। एक है महाकृष्ण का स्वरूप, दूसरा है महाप्रभु का स्वरूप और एक है गुलाबी रंग का स्वरूप। मतलब स्वयं वो जो विनोद मंजरी है उसका स्वरूप रूप में तीन सीढ़ी का उन्होंने तीन तरह का उन्होंने नाम रखा है। और एक रखा ज्ञान खंड। बोले ज्ञान खंड किसका नाम रखा? बोले जिधर शौच क्रिया। मतलब भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज ज्ञान को उन्होंने विस्तार रूप में स्थापन किया क्योंकि वो कहते भगवान निराकार निर्विशेष उनका स्वरूप कुछ है ही नहीं। जो निराकार निर्विशेष कहते क्या है? विष्टा है। इसलिए उन्होंने उन्हें जो पैखाना स्थान को उन्होंने रख दिया ये ज्ञान खंड उन्होंने नाम रख दिया है। इसलिए ऐसे ही जहां पर गैया को करते वहां पर गोवर्धन खंड उन्होंने नाम रखा। ऐसे ही अपना मठ को और मंदिर को ऊपर उन्होंने चतुर्चार संप्रदाय को स्थापन किया रामानुज मध्व विष्णु स्वामी निम्बार को इसको द्वारा उन्होंने स्थापन किया। संप्रदाय विनाज मंत्रास्ते विफल मता अतः कलव भविष्यति चत्वार संप्रदाय न। भगवान को भक्ति करने के लिए चार वैष्णव संप्रदाय में कोई एक वैष्णव संप्रदाय में हमें अंतर्भुक्त होनी चाहिए और वहां पर दशावतारों को स्थापन करके ये जो क्रम है सृष्टि का क्रम को उन्होंने स्थापन किया है और सबसे ऊपर उन्होंने बंसुरी लगाया है। जैसे भगवान कृष्ण बंसी ध्वनि की संपूर्ण विश्व ब्रह्मांड को उन्मादित किया है उसी तरह कृष्ण नाम रूपी बंसी ध्वनि को द्वारा संपूर्ण कृष्ण भक्ति रस में संपूर्ण सराबर हो जाए ये चीज को स्थापित किया। और उन्होंने एक समय वो बैठे हुए थे एक समय किसी ने आकर के बोले महाराज जी यहाँ पर बहुत सारी खेती है अब यहाँ पर फूल पेड़ पौधा क्यों नहीं लगाते हो ये वैसे पड़ा हुआ। तब भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज कह रहे हैं बोले देखो ये जो बैठे हुए ना यहाँ पर ये लोग असली असली फूल है ये फूल का सुगंध सौरभ सुंदरता कहाँ तक जाएगी बोले थोड़ी दूर तक लेकिन इन लोगों का जो सौरभ सुगंधता ये संपूर्ण पृथ्वी को उन्मादन करने वाले। शत्रुओं से देखो उन्होंने भविष्यवाणी रूप में जो उन्होंने बताए एक दिन हमारे यह पुष्प में हमारे महाराज एक विशेष पुष्प हुए
सचमुच से देखो जिसका पुष्प केवल भार में नहीं, जिसका पुष्प का सौगंध संपूर्ण विश्व को ही उन्मादित किया है, और जिसका सौरभ में, जिसका सुगंध में, जिसके सुंदरता में आप जैसे कितने सारे भ्रमर जिसमें आकृष्ट होकर के सबके सब भगवत भक्ति जगत में आए और सबके सब भगवान की भजन कर रहे हैं। इसलिए उनकी बहुत बहुत वैशिष्ट है, हर चीज में उनको वैशिष्ट वैशिष्ट है। इसलिए आज हम लोग उनके चरण में प्रणाम करते हैं। उन्होंने जिस चीज को उन्होंने स्थापन करने के लिए आए, जिस चीज को देना चाहते हैं, इसलिए हम जैसे उसका एक बूंद अगर हम आस्वादन कर पाएंगे तो हमारा जीवन उसमें समान हो जाएगा। बंशाकल प्रवेश कर पाल के प्रवेश कर सदा नाम दावन को बैठ। अरे आप क्या कर रहे हो, समाधि मंदिर के अंदर कुछ बोलिए, उद्घाटन के लिए। अरे हो गया, हाँ हमारे गुरु जी का जो समाधि मंदिर है, ये राधा दामोदर मंदिर में गुरु जी का समाधि मंदिर हम लोग ने आज स्थापन किया है। क्यों, ये राधा दामोदर व्रत है, वहाँ पर श्री रूप गोस्वामी का भजन स्थली और वहाँ चार चार गोस्वामियों का वहाँ पर विग्रह है, कृष्णदास कविराज गोस्वामी का भी विग्रह, और विशेष करके हमारे गुरु जी का जो समाधि का स्थान है, यद्यपि सभी का समाधि का स्थान है लेकिन हमारे गुरु जी का जो समाधि का स्थान साधारण जगह पर नहीं, कहाँ पर है, साक्षात जीव गोस्वामी के सामने, केवल जीव गोस्वामी के सामने नहीं, श्रील कृष्णदास कविराज गोस्वामी के सामने। हमारे जो गुरुदेव है उनका अंदर विशेष करके दो वस्तु था, किसी किसी आचार्य में एक एक वस्तु, किसका अंदर में सिद्धांत दिखता न किसका अंदर में रस दिखता है, लेकिन हमारे गुरु जी के अंदर में दो चीज था, एक सिद्धांत भी था और एक रस भी था। इसलिए श्री जीव गोस्वामी ये सिद्धांत का आचार्य है और कृष्णदास कविराज गोस्वामी ये संपूर्ण रस की भंडारा है। इसलिए कहते हैं कृष्णदास कविराज रसिक भगत मार जिन कहल चैतन्य चरित, और कहते ये प्रेम रस को प्रेम रस भरी लेने हेम कुंभ भरी, कहते चैतन्य चरितामृत को उदाहरण दिया, एक एक सोने की एक कलसी है और चैतन्य चरितामृत सोने रूपी कलसी में संपूर्ण प्रेम रस को भर दिया। इसलिए कहते मानो जीव गोस्वामी और कृष्णदास कविराज गोस्वामी को सामने हमारे गुरु जी का स्थान मिला, मतलब हमारे गुरु जी रसाचार्य भी है और हमारे गुरु जी सिद्धांत का आचार्य भी है। इसलिए दोनों का आचार्य का जो मिलन है से हमारे श्री गुरुपाद पद्म है। इसलिए देखो, इसलिए उनका स्थान इसलिए कहाँ मिला, वो स्थान सभी को नहीं मिलता है, ये भी आश्चर्य का चीज। जब सर्वप्रथम वहां पर पहले हम बात करने के लिए गए थे, तीजों के साथ में हम बात करने के लिए गए थे, उन्होंने जो गोस्वामी था उन्होंने बोले देखो एक विशेष स्थान है जो स्थान में सबको नहीं दिया, मैंने कोई विशेष व्यक्ति के लिए रखा यह स्थान को, गोस्वामी स्वामी बोले, उन्होंने बोले कोई विशेष व्यक्ति, वो समाधि तो बना है, तो दो भाई थे, एक भाई का नाम पर स्थापन हुआ और एक भाई का उन्होंने स्थापन नहीं किया था, वो खाली पेट से पड़ा हुआ था, बल्कि एकदम जीव गोस्वामी को सामने ये स्थान मैंने कोई विशेष विशेष व्यक्ति के लिए मैंने ये स्थान पर रखा है, इसलिए अगर आपकी इच्छा हो आप ये स्थान को ग्रहण कर सकते हैं। मैंने ये बात भी बताई, हम तो सुनकर बड़ी प्रसन्न हुए, हम लेकर दिखाया, जब देखा जीव गोस्वामी कृष्णदास कविराज गोस्वामी को एकदम सामने, हमारा हृदय का प्रेम गदगद हो गया, इतने बढ़िया स्थान पर जाकर के यहाँ सामने बैठ करके गुरु जी को ध्यान कर सकते हैं, गुरु जी को पूजा कर सकते हो, हरि नाम कर सकते हो और किस समाज में नहीं कर सकते, और किस हाँ मैंने कहा इतनी बढ़िया स्थान। इसलिए लेकिन उन्होंने जो पैसा की जो बात बताई, फिर तो हमने देखा हे भगवान इतने पैसा, फिर हमने मन घटा दिया था, फिर हमारा याद आया श्री जगन्नाथ प्रभु का नाम, कहाँ गए जगन्नाथ प्रभु जी, श्री जगन्नाथ जी प्रभु जी का नाम मेरे याद आया, मैंने कहा वो मैं फिजी गया था कुछ दिन पहले, वो बोल रहे थे मैं आ रहा हूँ, मेरे इनका याद आया, बोले कोई बात नहीं पैसा तो बहुत आता जाता है, गुरुदेव बहुत कुछ करके देख रहे गए हैं लेकिन गुरु जी का स्थान कोई विशेष स्थान पर होनी चाहिए। बोले गुरुदेव श्री जगन्नाथ प्रभु उनका बड़े प्रिय पात्र है, उनका हृदय में उन्होंने स्फूर्ति कराया और उनकी कृपा से जहाँ पर वो स्थान हुआ है बहुत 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 बहुत
बहुत बहुत बढ़िया स्थान पर है, इसलिए हम लोग बड़े सभा के बाद आज गुरु जी की समाधि पावन गोस्वामी महाराज का समाधि भी आज हम लोगों ने उद्घाटन किया, इसलिए हम उनको चरण में सब सतवार नमन करते और गुरु जी का आशीर्वाद को प्रार्थना करना। वैष्णवे भो नमो नमः।